हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एवरी टाइम हेल्थ केयर। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ एम्ब्रोडिल एस सिरप के बारे में, जो कि खांसी बलगम खांसी में इस सिरप का यूज़ करते हैं। बात करेंगे यह सिरप किस काम में आता है, इसके फ़ायदे क्या है, इसके नुकसान क्या है, और जानेंगे इसके डोज के बारे में और प्राइस और वेट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस सिरप को एरिस्ट्रो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा तैयार किया गया है। ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस सिरप का प्राइस है 30 रुपया और इसका वेट है 100 ml और इसका एक्सपायरी डेट है 2 साल 2022 से 2024। अब हम बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें 2 टाइप के कंपोजिशन मिलाए गए हैं। पहला है एम्ब्रोएसोल हाइड्रोक्लोराइड का यूज़ है, जैसे ऐसी खांसी जिसमें बलगम आ रहा हो तो गहरे बलगम को पतला करने का काम करता है और श्वास की नली से आसानी से बलगम को निकालने में सहायता करता है। और दूसरा है सल्बूटामोल। इसका यूज़ है यानी हमारी श्वास नली को ये फुलाने का काम करता है, ताकि सांस लेने में हमें या मरीज को कोई भी दिक्कत ना हो, जिसकी वजह से पेशेंट को आराम मिलता है। अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो 15 mg इसमें एम्ब्रोसाल है और 1 mg सल्बूटामोल है। अब बात करते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। तो अगर छोटे बेबी को आप यह सिरप दे रहे हैं, तो अगर 10 महीने से 1 वर्ष का बेबी हो तो आप 5 ml तक सुबह, दोपहर और शाम 3 टाइम 5 ml तक दे सकते हैं। और इसकी टैबलेट भी आती है बड़ों के लिए, तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर सिरप का यूज़ करना है एडल है तो 10 ml तक 2 टाइम दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस सिरप के फ़ायदे के बारे में। तो आप इसे ब्रोंकाइटिस, सूखी खांसी, बलगम, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, उन सभी चीज़ों में यह सिरप काफ़ी फ़ायदेमंद है। अब हम बात करते हैं इसके नुकसान के बारे में। तो इस सिरप का यूज़ करने से आपको सर में दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकती है, उल्टी मतली, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट है जो कॉमन है, सभी में ये नहीं पाए जाते हैं। अब कुछ सावधानियां भी देख लेते हैं। तो पहला है, इस सिरप का यूज़ आप बिना डॉक्टर की सलाह से ना करें। दूसरा है, बिना डॉक्टर की पर्ची के इस सिरप को ना लें। तीसरा है, इस सिरप का यूज़ करने से पहले इसे अच्छी तरह से सेक कर ले। चौथा है, प्रेग्नेंट महिला इस सिरप का यूज़ बिना डॉक्टर की सलाह से ना करें। और पांचवा है, थायराइड पेशेंट का इस सिरप का यूज़ ना करें बिना डॉक्टर की सलाह से। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस सिरप के बारे में कुछ भी जानकारी जानी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। थैंक यू।